वैसे गीत के जन्म के बारे में मैं आपको बताओं तरह तरह से लोगों ने कहा है कि वियोगी होगा पहला कवी आह से उपजा होगा गान तो मैंने भी गीत के जन्म पर एक रचना लिखी थी कवी वो पहले आपको सुना दूँ परवत सी पीडा पंखों पर पंची बन मन जब ढोएंगे नीर नयन किसी निरबल के जब तेरी कोर भिगोएंगे करुणा के कानों कुछ सुनकर मन के सैयम जब खोएंगे शब्द सरल से होटों पे शब्द सरल से सीने से उठकर होटों तक आएंगे तब लेगा गीत जन्म कोई जब बीज प्यार के भोएंगे तो इस तरह से गीत के जन्म के बारे में मेरी धरना है। हम धलती उमर के लोग हैं, नई पिढ़ी के लोगों को कुछ संदेश देना चाहते हैं अभीनैन अपने खुले के खुले हैं भले थक गए हों हमारे चरन अभी शेश है रोशनी दीक में भी भले चुक गई हो इसकी तपन इस चमन को सजाया है सीचा है हमने दूशित इसे होने देंगे नहम कैटस भले तुम लगा ले न कितने धतूरे यहां बोने देंगे नहम अभीनैन अपने खुले के खुले हैं भले थक गए हों हमारे चरन अधी शेश है रोशनी दीक में भी भले चुक गई हो इसकी तपन गुंचे ने खिल गए हैं तो क्या है हमसे है मेह की अभी तक पवन अधी शेश है रोशनी दीक में भी भले चुक गई हो इसकी तपन पता क्या था एक दिन अपने लहू के हाथों ही हाथों छले जाएंगे हम पता क्या था एक दिन अपने लहू के हाथों ही हाथों छले जाएंगे हम हमने दिया ही दिया है तुम्हें तो तकाजा कि ये बिन चले जाएंगे हम मगर याद रखना आँख मुंदने से पहले होना पड़ेगा तुम्हें भी उरन अधी नैन अपने खुले के खुले हैं बले ठक गए हों हमारे चरन ताजी उमर की ताजी फसल को सदियों पुराना ये संदेश दे दो ताजी उमर की ताजी फसल को सदियों पुराना ये संदेश दे दो मर कर गल कर मिटी में मिल कर हमीने बनाया है ये देश दे को पुराने लहू की रवानी से अब तक है कौम जिन्दा है जिन्दा वतन अभी शेश है कारवाँ जिन्दगी का अभी शेश है दी तुमेरी तपन अभी नैन अपने खुले के खुले हैं भले ठक दे हूं हमारे चरन किसी छोटे से घर के पास में अगर बड़ी उची अट्टा लिकाएं हों तो उसके दर्द को देखिए इस छोटी सी रचना में कि सूरज तो सब के लिए एक था मगर राह में न जाने कैसे धूप लुट गई जोपडी का फूस राह देखता रहा अटरिया की छट पे आके धूप लुट गई पडोसियों की जैसे जैसे मंजिलें चड़ी दीनूं के आंगन की धूप लुट गई आकाश से आसवासन मिले बहुत धरती तक आते आते धूप लुट गई धूप लुट गई एंक्यु m झाल झाल